जब आप अपनी आंखें खुली रखकर छींकते हैं, तो आपकी आंखें वास्तव में बाहर गिर सकती हैं। लेकिन यह सच नहीं है। देखिए, छींकने से आपके फेफड़ों से हवा आपके नाक और मुंह में जाती है। 100 मील प्रति घंटे की रफ्तार से यात्रा करती है। और अगर आप अपनी आंखें खुली रखते हैं, तो दबाव के कारण ऐसा लग सकता है कि वे बाहर निकलने वाली हैं। लेकिन यह असंभव है। ऐसा इसलिए है क्योंकि आपकी आंखें आपकी आंखों के गड्ढों के अंदर की मांसपेशियों और स्नायु बंधन द्वारा अपनी जगह पर टिकी रहती हैं, यह सुनिश्चित करते हुए कि वे बाहर न गिरें।